कोल्ड कफ और चेस्ट कंजेशन से परेशान हैं तो ये रेमेडी बनाकर एक बार जरूर ट्राई करें। 6 से 8 अमरूद के पत्ते धोकर बारीक काट लें। फिर एक पैन में 2 कप पानी उबालें। इसमें अमरूद के पत्ते, थोड़ा सा अदरक, 5 से 6 काली मिर्च कूटकर, 2 लौंग और एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी के डालकर लो फ्लेम पर इसको पकने दें। जब पानी आधा रह जाए तो छान कर एक कप में निकाल लें और थोड़ा ठंडा होने दें और उसके बाद इसमें 1 चम्मच शहद मिला लें। इस काढ़े को दिन में 2 बार लें, सुबह और रात। एक ही दिन में आपको फर्क जरूर महसूस होगा। Save this reel and share it with someone who needs instant relief from cough and cold.